आज क्या है? आज क्या है? 24 तारीख है आज। और क्या आज हम कहाँ जा रहे हैं? मुझे क्या पता, तुमने मुझे बताया नहीं। कहाँ जा रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं हम? अच्छा, तुम वहाँ जा रहे हो जहाँ ना आर्मी के लिए वो व्यवस्था कर रखी है ना लड़कों के लिए। तो तुम कहाँ जा रहे हो? तुम चर्च जा रहे हो? अबे मैं तो अभी हम जा रहे हैं मार्केट पहले, क्योंकि किसको सब्जी लेनी है, इसको याद नहीं है सुबह से इसको सब्जी लेनी है। अब बोल रहा है इसको सब्जी लेनी है। सही प्याज उठानी चाहिए, इसकी तरह नहीं है बहुत खराब प्याज उठा के ले जाता है। आंटी जी नमस्ते। नमस्ते अंकल जी नमस्ते। हेलो कर दो दोनों। हेलो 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 अंकल जी। अब हम जा रहे हैं चरेक, क्योंकि मेरे को मेरे घर पे आना था लोअर चेंज करने के लिए, जो कि मैंने कर चुका है। अब हम जा रहे हैं चरेक। हम जा रहे हैं चर्च की, वो मुझे नहीं पता क्योंकि मैं पहली बार देख रहा हूँ। तो बस अब आप शायद पहली बार ही देख होंगे, जिन्होंने देखा वो उनके लिए बहुत बढ़िया। अब चलते हैं इसका नागिन डांस देख के। चलो बाय बाय। फास्ट फूड शॉप है, यहाँ का बर्गर बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये सब बर्गर का वेट कर रहे हैं। अरे मास्क तो नीचे करो तभी तो पता चलेगा कौन है। हिमानी, साक्षी, नेहा, हेलो बोलो तीनों दिनों। आप बोलो लाइक शेयर सब्सक्राइब। ये बात बोल बहुत ज़्यादा पक चुकी। मैं हर बार हमें यही बोलना पड़ता है। अभी तो पक गई। प्लीज जितना हो सके प्लीज शेयर करो। तालियां गालियां भी तो खाती रहती है। हर वीडियो में इसका यही रहता है। चल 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 साइड हो। शिल्पा रावत जी, हम कहाँ जा रहे हैं अभी? हम जा रहे हैं नेहा दी से मिलने, क्योंकि उनको मैरी क्रिसमस बोलना है। हाँ, उनको मैरी क्रिसमस बोलने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल। और आज काफी टाइम से नहीं मिल रही हूँ, इसलिए उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं। तो चलो आज कैमरामैन सूरज शर्मा के साथ शिल्पा रावत एंड और ये नई लड़की जो भी अंधेरे में दिख नहीं रही है, वो है हिमानी पूरा नाम। प्लीज फॉलो इंस्टाग्राम। तो जैसे कि तो मैं इसका भी नीचे डाल दूंगा लोगो क्या बोलते हैं इंस्टाग्राम का। तो हम नेहा के घर जा रहे हैं। नेहा एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब बोलना। अभी वो जब वो सजेगा ना, क्रिसमस ट्री का बनाइयो। अच्छा दीदी बताओगे क्रिसमस क्यों मनाते हो आप लोग? क्रिसमस क्यों मनाते हैं? क्योंकि आज जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था, इसलिए। और कुछ बताओगे? क्या करते हो आप इसमें सुबह से लेकर शाम तक? 2 दिन तो 3 दिन में आप लोग? क्रिसमस डे पे? हाँ, मतलब क्रिसमस डे या फिर उससे पहले बाद में? तो बताती हूँ। हाँ, हम रात के 12 बजे कैंप फायर करते हैं। ये क्रिसमस डे के दिन होता है? क्रिसमस डे के दिन 24 की नाइट को होता है। अच्छा ठीक है, फिर हम कैंप फायर करते हैं और हम पूजा करते हैं। उसके बाद हम केक खाते हैं और सबको हैप्पी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस बोलते हैं। और नेक्स्ट मॉर्निंग हम चर्च जाते हैं, फिर वहाँ पे प्रेयर करते हैं। उसके बाद हम वहाँ से आते हैं, फिर खाना बनाते हैं बहुत सारा, लाइक पार्टी करते हैं, पार्टी एंड बहुत सारी डिशेस जो भी बनानी है पार्टी करते हैं। और सब खाना कौन बनाता है? आप? नो, हमारे शेफ उधर आ जाएंगे।
देर में बनाया आपने ये सब? कितनी देर में कितना देर लगा आपको ये सब बनाने में? ओह अच्छा 5 घंटे में सुबह से लगे हो? 12 बजे से 7 बजे। अच्छा मतलब फाइनली बन ही गया। और क्या क्या बनता है इसमें? यही सब चीजें बनती है? क्या क्या बनाया आपने एक बार बता दो। ठीक है अंकल बाय कर दो, बाय करो। हाँ तो अभी हम लोग छोटे वाले चर्च जा रहे हैं विद शिल्पा एंड हिमानी रावत और भंडारी जी के साथ। तो हम भंडारी जी के साथ जा रहे हैं। हमारे इस व्लॉग में भंडारी जी है हमारे साथ। भंडारी जी जरा एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। बोलना कर दो बेशर्मो, कर दो जरा यार, 1000 करवा दो हमारे। यहाँ से इधर के लिए बद्रीनाथ मार्ग आता है, इधर के लिए गैरेज रोड आती है, और ये जो रोड आ रही है जहाँ पे हम लोग जा रहे हैं, और ये है एक चूतिया। ये एक चूतिया रीजन बिहाइंड दिस कि अगर ये इंसान अगर बोलते बोलते गिरता या पड़ता तो चोट लगती तो फिर गलती नहीं होती, उसमें हमारी गलती होती। पहली बार देख रहा हूँ मैं कैसा होता है। फर्स्ट टाइम, मैं आज तक कभी गया ही नहीं हूँ। तो ये है होल चर्च, एंड वहाँ पे अगर आपको सामने बुक दिखती है तो वो बाइबल है। अभी हम आपको बताएंगे कि क्रिसमस में क्या क्या होता है स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। वो मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि मुझे लिटरली कुछ पता नहीं है, तो आपको कोई और बताएगा। तो ये है भाई। Hello friends, my name is Alan Silas and right now we are here in Methodist Church Gurdwara, as you can see. So we are celebrating 24th night. It's also called bonfire. So in this we try to celebrate, and we celebrate the birth of Jesus Christ, and we perform till 12th, because you know from 12th the new day starts. So till 12th we celebrate our program, and we use music and all the ceremonies that we do, and like this we celebrate our Christian Jesus Christ. He was born on 25th of December, so we try to celebrate this, and from tomorrow on we are going to celebrate the Christmas. So this is the starting of the celebration. So you want me to say anything else? No. Can you tell me about your band or? Okay, so actually this band, these are all here. You can see them. They are all kids, and we are all just youth. So we don't have any professional member, but we perform. We have our individual bands, and No. Continue. you want to pause that? I think. Okay, so we should continue now. So we have our own band. Like me, I am the member of Zerzex band, and in the church we are performing individually for the church only, and with this by our own self. We don't charge for this, because we are the member of this church. So in this celebration we are also participating in this celebration, and we all come here together and we perform here, and for the celebration we do this. So thank you so much, Alan. Yeah, Alan. Thank you so much, bro. It's all right. So I want you three to please come here and enjoy the rest of the program. We will. And बाकी Merry Christmas. सेम टू यू। ठीक है, आप लोग प्लीज़ आइएगा, एंड क्या बोलते हैं, प्लीज़ प्रोग्राम को एंजॉय कीजिएगा अच्छे से। राइट नाउ वी आर जस्ट स्टार्टिंग, एंड हम लोग पूरा साउंड सेटअप कर रहे हैं, सारी चीज़ कर रहे हैं, अभी कुछ भी रेडी नहीं है, एंड पूरी साउंड अभी इट विल टेक अराउंड 1 और हाफ एन आवर। सारे जो चीफ गेस्ट हैं और जो भी लोग आने वाले हैं सबके साथ, तो वो लोग अभी आएंगे। सो प्लीज स्टे ट्यून, एंड 9 बजे मिलते हैं फिर, ठीक है? आप चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, एंड प्लीज व्हाट्स गुड नेम चैनल नेम? एक मैं हूँ और एक तू। अच्छा, प्लीज़ भाई का एक मैं हूँ और एक तू चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। उन्होंने बहुत ही अच्छी ये चीज़ शुरू करी है, और वो चर्च में आए हैं, सारी चीज़ वो दिखाना चाहते हैं कि कल्चर जो इंडिया का है वो एक अच्छे से दिखा रहे हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को सपोर्ट कीजिएगा, एंड लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर दिस चैनल। थैंक यू सो मच। कैमरामैन सूरज शर्मा के साथ शिल्पा रावत और हिमानी भंडारी। एक मैं हूँ और एक मैं हूँ और एक तू। I don't wanna be with you,
I don't wanna be with you. सब्सक्राइब करना इस वीडियो को, बाय और मैरी क्रिसमस। मैरी क्रिसमस ये बोलने के लिए किसने बोला? इन्होंने बोला। हाँ, पकड़े गए। बाय दोस्तों, लव यू। आई लव यू। कल्लोच कुछ भी नहीं कर रहा। मुझे नाम पास बोला। और ये बढ़िया पलटी एक और बार। तो वो सब सामने आ जाएं, जहां तक आवाज आ रही है। परिसर में जितने भी हैं सब लोग आ जाएं, दुआ में शरीक हों और दुआ उसकी बोलो। हेलो। आजो बड़ो दिन सुनसरी, आजो बड़ो देना, आजो बड़ो दिन सुनसरी, आजो बड़ो देना। यीशुनासरी पैदा होएंगे, यीशुनासरी पैदा होएंगे। 24 की रात यीशुनासरी, 24 की रात।
ये गाना आज पहली बार पब्लिकली आ रहा है। ये गीत गाया है मिसेस शालिनी सिंह ने और उनके बेटे ने, और इनको लॉन्च किया गया है परसों। एक बार जोरदार तालियां। और एक और अनाउंसमेंट है कि कल सब के सब चर्च जब आए तो अपने घरों से केक लेकर जरूर आए। 1 2 3 4। मैरी क्रिसमस वाली ये सही था। तो सभी मेरे भाई और मेरे प्यारी भाइयों की बहनों को मैरी क्रिसमस। मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस। जी मास्क निकाल के बोल, उसकी आवाज नहीं आ रही। मैरी क्रिसमस। अच्छा इसकी आवाज नहीं आ रही। माइक निकाल के नहीं, मास्क निकाल के। मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस।